नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल टेक में गुरुजी में। फ्रेंड्स, आपका लिंक दोस्तों एक्टिवेट हो चुका है। कैसे आपको चेक करना है दोस्तों आंसर की, इसके बारे में बात करते हैं। दोस्तों इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था, उसमें दोस्तों काफ़ी डिसलाइक्स आए थे दोस्तों, लेकिन कोई बात नहीं है। अगर आपने डिसलाइक किया है दोस्तों कोई बात नहीं, लेकिन जो चीज़ रियलिटी है वही आपके सामने दोस्तों लेके आता हूँ। फ्रेंड्स, अब मैं दिखाता हूँ कैसे आपको लॉगिन करना है आंसर की को दोस्तों। यहाँ पूरा प्रूफ दिखाऊंगा, आंसर की डाउनलोड करके मैच करवा के आपको दोस्तों दिखाऊंगा। आपकी बात बीच में दोस्तों कुछ भी गड़बड़ी नहीं होने वाला है। पूरा मैं आपको दिखाऊंगा कैसे लिंक एक्टिवेट हुआ है और दोस्तों कैसे आपको यहाँ पे डाउनलोड करना है अपना आंसर की। फ्रेंड्स, ये आपका आरआरबी भोपाल जोन मैंने ओपन किया है। देखिए आरआरबी भोपाल ओपन कर दिया दोस्तों। इसमें दोस्तों यहाँ आपको देखिए ऑप्शन मिलेगा क्लिक हियर टू लॉग इन फॉर सेकंड स्टेज एएलपी एंड टेक्नीशियन ऑब्जेक्शन ट्रैकर। दोस्तों इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद लॉगिन पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और लॉगिन पेज आपके सामने ओपन करके दिखाता हूँ और लॉगिन करके आपको दिखाता हूँ कैसे आपको लॉगिन करना है। तो फ्रेंड्स देखिए इस तरह से आपके सामने इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पे दोस्तों नीचे आएंगे, यहाँ लॉगिन का ऑप्शन मिलेगा, लॉगिन पे क्लिक कीजिएगा दोस्तों। और दोस्तों लॉगिन पे क्लिक करने के बाद देखिए आपका पेज दोस्तों लॉगिन करने का आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए आपके कई टू मैनी यूजर्स का ऑप्शन आ रहा है, मतलब दोस्तों बहुत ज़्यादा कैंडिडेट्स एक साथ यहाँ पे लॉगिन कर रहे हैं दोस्तों। ये प्रॉब्लम आ रही है, लेकिन एक दो बार ट्राई, तीन चार बार ट्राई करेंगे दोस्तों आपके सामने लॉगिन का ऑप्शन आ जाएगा। चलिए फ्रेंड्स, मैं ट्राई करता हूँ, लॉगिन करके आपको दिखाता हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये लॉगिन हो चुका है। रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड जैसे ही मैंने डाला, वीडियो को मैंने पॉज कर दिया था क्योंकि दोस्तों ये एक प्राइवेसी है, यहाँ मैं आपको रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड नहीं दिखा सकता हूँ। तो फ्रेंड्स लॉगिन करने के बाद देखिए एग्जाम इन्फॉर्मेशन, कैंडिडेट रिस्पांस, दोस्तों दो आपको ऑप्शन मिलेंगे। एग्जाम इन्फॉर्मेशन में देखिए दोस्तों यहाँ पे नाम, रजिस्ट्रेशन नंबर और नाम मिल जाएगा, और कैंडिडेट रिस्पांस पे आप क्लिक करेंगे दोस्तों तो इस तरह से आपके सामने इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे दोस्तों क्लिक हियर पे क्लिक करना है और दोस्तों क्लिक हियर पे क्लिक करते ही आपका जो आंसर की है वो दोस्तों आपके सामने डाउनलोड होकर ओपन हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स, मैं इस पर क्लिक करता हूँ और दिखाता हूँ आंसर की कैसे वो डाउनलोड हो रही है। ये देखिए फ्रेंड्स, आपके सामने आंसर की दोस्तों डाउनलोड हो चुकी है और ये देखिए ओपन कर दिया हूँ। यहाँ पे देखिए रोल नंबर दोस्तों लिखा हुआ है, नाम लिखा हुआ है, कहाँ पे दोस्तों एग्जाम हुआ था उसका सेंटर का नाम लिखा हुआ है, किस डेट में एग्जाम था, कौन शिफ्ट में था, सब दोस्तों डिटेल यहाँ पे लिखे हुए हैं। कौन सा पार्ट है, पार्ट बी दोस्तों दोनों लिखा हुआ है। और दोस्तों इस तरह से देखिए आपका ये पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, एक मील लगभग कितने किलोमीटर के बराबर होता है। तो फ्रेंड्स देखिए इसका ऑप्शन ये जो ग्रीन कलर से लिखा हुआ है दोस्तों वो सही आंसर है। और दोस्तों यहाँ पे देखिए आपको ऑप्शन मिल जाएगा चूज एन ऑप्शन। फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ पे जो आपके ये क्वेश्चन आईडी, क्वेश्चन नंबर आईडी दोस्तों सब लिखे हैं और दोस्तों स्टेटस लिखा हुआ है आंसर्ड का, मतलब हमने इसका आंसर दोस्तों दिया है। और दोस्तों चूज एन ऑप्शन में लिखा हुआ है 3, यानी दोस्तों 3 नंबर यहाँ पे चूज किया गया है और 3 नंबर दोस्तों करेक्ट है। तो दोस्तों ये आंसर आपका सही हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप अपना क्वेश्चन पूरा मैच करवा लीजिएगा। जो आपको दोस्तों प्रॉब्लम होगी वो कमेंट कीजिएगा। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर लॉगिन नहीं हो पा रहा, कोई दिक्कत हो रही है तो ट्राई कीजिएगा। एक दो दिन बाद, एक दो 3-4 घंटे तक दोस्तों आप ट्राई करते रहें, देखते रहें, दोस्तों आपका लॉगिन जरूर हो जाएगा। 4-5 टाइम्स अगर आप ट्राई करेंगे दोस्तों तो आपका लॉगिन हो जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। केवल यूजर्स ज़्यादा हैं इसलिए प्रॉब्लम यहाँ पे दोस्तों आपके सामने आ रही है। तो फ्रेंड्स ट्राई कीजिए, लिंक एक्टिवेट हो चुका है। जल्दी जल्दी अपना मैच करवाइए दोस्तों। कमेंट बॉक्स में बताइएगा कितने नंबर आपके बन रहे हैं पार्ट ए में और पार्ट बी में। तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी, तो एक लाइक कीजिएगा, जहाँ जहाँ शेयर कीजिएगा। फिर मिलेंगे दोस्तों नए अपडेट, नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।